व्हाट्स अप गाइस, दिस इज क्षितिज मेहता। तो इस वीडियो में जैसे कि आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में, हम बनाने वाले हैं देसी काढ़ा या हर्बल टी। देखिए, देसी काढ़ा या हर्बल टी के बहुत फायदे हैं। ये आपको हेल्प करती है आपकी इम्यूनिटी बिल्डअप करने के लिए, आपको प्रोटेक्ट करने के लिए, किसी भी वायरल इन्फेक्शन के खिलाफ, किसी भी फंगल इन्फेक्शन के खिलाफ, किसी भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन के खिलाफ। तो आइए बनाते हैं हर्बल टी और मैं आपको बताता हूँ क्या क्या इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स मैं यूज़ करता हूँ। आइए, तो इसमें हम यूज़ करने वाले हैं तुलसी, पुदीना, लौंग, जस्ट अ पिंच ऑफ दालचीनी, ग्रीन टी लीव्स, कुटी हुई अदरक एंड जस्ट अ पिंच ऑफ काली मिर्च एंड हाफ ऑफ द लेमन। इसको मैं बाद में कट करूँगा और स्क्वीज़ करूँगा। तो आइए एक बार मैं तुलसी की पत्तियों को, पुदीने की पत्तियों को और लौंग को एक बार कूट लेता हूँ। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं। पानी मैंने ऑलरेडी डाल दिया है, लेट्स स्टार्ट। तो 2 मिनट इसको अच्छे से बॉईल होने दें, उबाला आने दें और आपका काढ़ा तैयार। तो गाइस फाइनली हमारा काढ़ा तैयार है। इसको डालते हैं ग्लास में और एंजॉय करते हैं। तो अब हम इसमें स्क्वीज करेंगे लेमन। तो इसमें आप 1 चम्मच शहद भी डाल सकते हैं। अब आप पूछेंगे कौन सी ब्रांड का शहद? कोई भी ब्रांड जिस पे आपको ट्रस्ट हो। तो गाइस हमारी हर्बल टी तैयार है और इसको आप दिन में 2 बार ज़रूर पिए, बिकॉज इससे आपकी इम्यूनिटी अच्छी होगी, ये आपको प्रोटेक्ट करेगी किसी भी वायरल इन्फेक्शन से। आजकल कोरोना वायरस बहुत चल रहा है, उससे भी आपको प्रोटेक्शन मिलेगी। किसी भी कफ एंड कोल्ड से आपको प्रोटेक्ट करेगी। तो गाइस अपना ख्याल रखिए एंड आई विल सी यू सून इन माय वेरी नेक्स्ट वीडियो कवरिंग अप अनदर टॉपिक। टिल द टाइम गाइस, लव, पीस एंड ब्लेसिंग्स फॉर यू ऑल। नमस्कार।